अस्सलाम वालेकुम, यू आर वाचिंग स्पेशल टीवी एंड दिस इज योर होस्ट साद मुस्तफ़ा। और आज मैं पहली म्यूज़िकल एपिसोड करने लगा रहा हूँ और वो है जो आज मैं करने जा रहा हूँ एपिसोड, वो हारून ख़ान के साथ। हारून ख़ान बड़ा अच्छा गाते हैं, म्यूज़िक कर रहे हैं और हम उनसे सीख रहे हैं। क्यों भाई हारून, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। हारून, सबसे पहले तो ये बताएं, आप पुराने बंदे हैं, नए बंदे हैं, क्या सुनते हैं? मैं सब कुछ ही सुनता हूँ। और सब कुछ सुनते हैं तो आज आप सब कुछ सुनाएंगे हमें? नहीं, कुछ थोड़ा सा म्यूजिक इंट्रोड्यूस करेंगे। अच्छा, कुछ खट्टा हो जाए, कुछ मीठा हो जाए और कुछ ओल्ड इज गोल्ड, यानी यादों की यादें भी रह जाए, हो जाए कुछ हारून भाई? बिल्कुल। पहला खुमार, नया प्यार है, नया इंतजार, करूं मैं क्या अपना है दिले बेकरार, मेरे दिले बेकरार, तू ही बता। पहला नशा, पहला खुमार, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। उड़ता ही फिरूं इन हवाओं में कहीं, या मैं झूल जाऊं इन घटाओं में कहीं। उड़ता ही फिरूं इन हवाओं में कहीं, या मैं झूल जाऊं इन घटाओं में कहीं। टिक कर दूं आसमां और ज़मीन, कहो यार क्या करूं क्या नहीं। पहला नशा, पहला खुमार, नया प्यार है, नया इंतजार, करूं मैं क्या अपना है दिले बेकरार, मेरे दिले बेकरार, तू ही बता। वाह हारून भाई, ये तो आपने मेरी बचपन की मेमोरीज जो है ना वो ताज़ा कर दी हैं। अब आजकल का जो म्यूज़िक सुनते हैं मेरे जैसे हंसमुख बच्चे, वो भी कुछ हो जाए ना। तुझे याद कर लिया है आयत की तरह, कायम तो हो गई है रिवायत की तरह। तुझे याद कर लिया है। मेरे दिल की राहतों का तू वाह वाह। जरिया बन गई है, तेरे इश्क की मेरे दिल में कैद मिल गई है। तेरा जिक्र हो रहा है
तेरा जिक्र हो रहा है इबादत की तरह, तुझे याद कर लिया है आयत की तरह, कायम तो हो गई है रिवायत की तरह। वाह वाह। ओके हारून, बहुत ज़बरदस्त आपने बहुत अच्छा गाया और तो खुदा ताला से दुआ है कि आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपनी आवाज़ से महसूस कराते रहें लोगों को, और जहाँ रहें खुश रहें। और नेक्स्ट एपिसोड में इंशाल्लाह ताला आपके साथ बैठने का मौका मिलेगा, आपसे और सुनेंगे और सीखेंगे। जहाँ रहें खुश रहें। और स्पेशल टीवी से साद मुस्तफ़ा को इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।